नमस्कार, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं न्याय टीवी। अफ्रीका देश गाम्बिया में कफ सिरप पीने से करीब 66 बच्चों की मौत हो गई और इन तमाम मौतों को भारत में बने एक कफ सिरप से जोड़कर देखा गया, जिसे लेकर बाद में विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि WHO ने चेतावनी भी जारी की है। और इस कफ सिरप को हरियाणा के सोनीपत स्थित मेसर्स मेडेन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड ने बनाया है और ऐसा पहली बार नहीं है जब इस कंपनी की दवाओं पर सवाल उठे हो। और इस साल अब तक कंपनी की 4 अन्य दवाएं भी मानकता पर खरी नहीं उतरी हैं। हालांकि सरकार और कंपनी की तरफ से सफाई दिया गया है कि जिन कफ सिरप को लेकर सवाल उठाए जा रहे हैं उन्हें सिर्फ एक्सपोर्ट के लिए ही मैन्युफैक्चर किया जाता था और भारत में ये कफ सिरप नहीं बिकते थे। और जिन दवाओं पर सवाल उठ रहे हैं उनमें कैफेक्स मेलिन, बेबी काउच सिरप, मैक्फोबॉबिक काउच सिरप और मैग्रिप एंड कोल्ड सिरप शामिल है। खबरों के मुताबिक पिछले 7 साल में इस फार्मा कंपनी की करीब 6 दवाएं ऐसी थी जो गुणवत्ता के मानकों पर खरी नहीं उतर पाई और जिनमें से 4 इसी साल में बनाई गई थी। और फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के डेटा के हवाले से यह बात कही गई है। इन दवाओं को लेकर उठे सवाल मेसर्स मेडेन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड की तरफ से हार्ट ब्लड शुगर के लिए तैयार की गई दवा मेटामिन इस साल टेस्ट में फेल हुई थी और इस दवा के 2 बैच इस साल और एक तीसरा बैच पिछले साल टेस्ट में फेल हुआ था। ये टेस्ट सुरक्षा के लिहाज से काफ़ी अहम था। इसी तरह इस साल मार्च में इस कंपनी की माइसल डी टैबलेट भी अपना गुणवत्ता टेस्ट पास नहीं कर पाई थी और इसका इस्तेमाल विटामिन डी और कैल्शियम की मात्रा बढ़ाने के लिए किया जाना था। इन टैबलेट्स को भी हरियाणा के सोनीपत यूनिट में तैयार किया गया था। इसके अलावा जून में इसी कंपनी की एस्प्रिन 75 mg भी अपना लेबोरेटरी टेस्ट पूरी नहीं कर पा रही थी और इस दवा का इस्तेमाल खून को पतला करने के लिए किया जाना था। इससे पहले दिसंबर 2015 में वडोदरा, गुजरात में स्थित फूड एंड ड्रग लेबोरेटरी ने एक रिपोर्ट में बताया था मेसर्स मेडेन की मैक्रिपो 250 टैबलेट अपने डिजोल्यूशन टेस्ट में पास नहीं हो पाई थी और इस दवा का इस्तेमाल बैक्टीरिया इन्फेक्शन से लड़ने के लिए किया जाना था। ऐसे ही कंपनी की बाकी दवाओं को लेकर भी सवाल उठे थे। मीडिया रिपोर्ट्स में ड्रग मैन्युफैक्चरिंग से जुड़े जानकारों के हवाले से बताया गया है कि हर बार गलती करने के बावजूद इस कंपनी के खिलाफ कोई सख्त कार्रवाई नहीं की गई और उनके मुताबिक ड्रग कंट्रोलर को ऐसे मामलों में तुरंत एक्शन लेना चाहिए था और मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी को ब्लैक लिस्ट किया जाना चाहिए था। लेकिन तमाम जानकार इस बात को लेकर चिंतित हैं कि मौजूदा मामले में कफ सिरप के जो सैंपल लिए गए हैं उनकी टेस्टिंग का नतीजा क्या आता है। अगर कंपनियां गाम्बिया में हुई मौतों के लिए जिम्मेदार पाई जाती हैं तो ये एक बड़ी लापरवाही साबित होगी।